इलाही ये आलम है गुलजार तेरा, अजब नकूश कुदरत नमूदार तेरा। इलाही ये आलम है गुलजार तेरा, अजब नकूश कुदरत नमूदार तेरा। जहाँ लुत्फ़ गुल है वहीं खार गम है गुल खार में, गुल में है खार तेरा। खार मीन्स कांटा, गुल माना फूल। ए जहाँ लुत्फ़ गुल है वहीं खार गम है गुल खार में, गुल में है खार तेरा। अजब रंग बेरंग हर रंग में है, ये है रंग सनअत का इजहार तेरा। खुशी गम में रखी है और गम खुशी में, अजब तेरी कुदरत अजब कार तेरा। खुशी गम में रखी है और गम खुशी में, अजब तेरी कुदरत अजब कार तेरा। ये नक्शा दो आलम का जो जलवागर है पर्दे में रोशन सबनवार तेरा। ये नक्शा दो आलम का जो जलवागर है पर्दे में रोशन सबनवार तेरा। ये कोताही अपनी नजर की है या रब, तेरे नूर को समझे अग्यार तेरा। ये कोताही अपनी नजर की है या रब, तेरे नूर को समझे अग्यार तेरा। बहर रंग हर शय में हर जाप देखो, चमकता है जलवा कमरवार तेरा। बहर रंग हर शय में हर जाप देखो, चमकता है जलवा कमरवार तेरा। नहीं वो जगह और नहीं वो मकान है, नहीं वो जगह और नहीं वो मकान है कि जिस जा नहीं जिक्र अज़कार तेरा, कि न कि जिस जा नहीं जिक्र अज़कार तेरा। तू जाहिर है और लाख पर्दे में है तू, तू बातिन है और सख्त इजहार तेरा। तू जाहिर है और लाख पर्दे में है तू, तू बातिन है और सख्त इजहार तेरा। तू अव्वल वल नहीं इब्तिदा तेरी या रब, तू आखिर नहीं इंतहाकार तेरा। तू अव्वल नहीं इब्तिदा तेरी या रब, तू आखिर नहीं इंतहाकार तेरा। तू अव्वल तू आखिर तू जाहिर तू बातिन तू ही है, तू ही या कि आसार तेरा। तू अव्वल तू आखिर तू जाहिर तू बातिन तू ही है, तू ही या कि आसार तेरा। नजर को उठाकर जिधर देखता हूँ तुझे देखता हूँ न अग्यार तेरा। अल्लाह के दोस्तों की ये बात है। नजर को उठाकर जिधर देखता हूँ वो तुझे देखता हूँ न अग्यार तेरा। अग्यार मैंने गैर अल्लाह के सिवा। इलाही मैं हूँ बस खतावार तेरा, मुझे बख्श है नाम गफ्फार तेरा। इलाही मैं हूँ बस खतावार तेरा, मुझे बख्श है नाम
مغفار تیرا عفو کس چاہے گنہگار تیرا عفو کس چاہے گنہگار تیرا کہو کس چھوٹے گرفتار تیرا کہو کس چھوٹے گرفتار تیرا الہی بتا چھوڑ سرکار تیری الہی بتا چھوڑ سرکار تیری کہاں جاوے اب بندہ ناچار تیرا کہاں جاوے اب بندہ ناچار تیرا نگاہِ کرم ٹک بھی کافی ہے تیری نگاہِ کرم ٹک بھی کافی ہے تیری ٹک ذرا سی تھوڑی سی ایک ہلکی سی نظر کنکھیوں سے بھی اگر تو دیکھ لے پروردگار یہ حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ وسلم کے دادا پیر کی مناجات کس گریہ بزاری کے ساتھ وہ کرتے ہیں یہ ہر کسی کو یہ چیز ہے ہر کسی کے ساتھ ہے ہر کسی کو یہ پڑھنے کے لیے تلقین بھی یہ کی گئی ہے کہا گیا ہے نگاہِ کرم ٹک بھی کافی ہے تیری میں ہوں بندہ گرچہ بہت خوار تیرا میں ہوں بندہ گرچہ بہت خوار تیرا دوا یا رضا کیا کروں میں الہی کی دارو بھی تیری اور آزار تیرا ایک لا علاج جو بیماری کا علاج کراتے کراتے تھک چکا ہے آدمی اور اسے کسی طرح بھی آرام نہیں پہنچ رہا ہے مصیبت کا پہاڑ اتنا ٹوٹا ہے کہ بیچارے کی کوئی تکلیف بھی دور نہیں ہو رہی ایک تکلیف ہٹتی ہے دوسری آ جاتی ہے اس وقت اس کا حال کیا ہوتا ہے اس بندے کا اس کا ذکر کرتے ہیں دوا یا رضا کیا کروں میں الہی کی دارو علاج دوا کی دارو بھی تیری اور آزار تیرا تکلیف تکلیف بھی تیری ہے تیری طرف سے ہے دوا اور اس کا علاج بھی تیری طرف سے کی دارو بھی تیری اور آزار تیرا مرض لا دوا کی دوا کس چاہوں اے شافی مطلب دوا کی مرض لا دوا کی دوا کس چاہوں تو شافی ہے میرا میں بیمار تیرا تو شافی ہے میرا میں بیمار تیرا اب یہ آدم سمرتھن جسے کہتے ہیں خود سپردگی اللہ کے آگے میں ہوں چیز تیری تو چاہے سو کر تو میں ہوں چیز تیری تو چاہے سو کر تو تو مختار میرا میں ناچار تیرا تو مختار میرا میں ناچار تیرا الہی میں سب چھوڑ گھر بار اپنا لیا ہے پکڑ اب تو دربار تیرا الہی میں سب چھوڑ گھر بار اپنا لیا ہے پکڑ اب تو دربار تیرا سوا تیرے کوئی نہیں میرا یا رب یہ دنیا جس کسی کو بھی آپ مددگار سمجھیں گے ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو دھوکہ دے دے ہو سکتا ہے آپ کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دے اگر صحیح طور پر کوئی اگر آپ کا مداوا ہے آپ کے درد کا علاج ہے آپ کی مددگار مدد کرنے والا ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالی ہے اس لیے حضرت دادا پیر فرماتے ہیں سوا تیرے میں تیرے کوئی نہیں میرا یا رب تو مولا ہے میں عبد بیکار تیرا تو مولا ہے میں عبد بیکار تیرا محشر کے میدان کی بات نہ پوچھے سوانے کے کاروں کے گھر تو اگر تو صرف نیکوں کو ہی پوچھے اور ہم بدوں کی طرف اگر نگاہ نہ دے
हम लोगों को अगर ना तू पूछे तो सेवा न पूछे सेवा ने किकारों के घर तो कहाँ जावे बंदा गुनहगार तेरा कहाँ जावे बंदा गुनहगार तेरा। अपनी पूंजी बता रहे हैं कि हमारे पास क्या उस वक्त में रहेगा या भी क्या है। रहेगा न कुछ नकद इस यहाँ से मेरा, मेरे पास अगर कोई नकद चीज है तो सिर्फ मेरे गुनाह है, मेरे सामने कोई नेकी नहीं है मेरे परवरदिगार, इसलिए मैं तेरे सामने अपने गुनाहों को लेकर आया हूँ, इस दरबार में लेकर के आया हूँ, अल्लाह तुम माफ फरमा दे। रहेगा न कुछ नकद इस यहाँ से मेरा, लगेगा जो रहमत का बाजार तेरा। नहीं रहेगा न कुछ नकद इस यहाँ से मेरा, लगेगा जो रहमत का बाजार तेरा। खबर लीजियो मेरी उस दम मेलाही, खबर लीजियो मेरी उस दम मेलाही, खुले जब की बख्शिश का बाजार तेरा, खुले जब की बख्शिश का बाजार तेरा। गुनाह मेरे हद से ज्यादा है या रब, मेरे गुनाह की कोई हद नहीं है, ला तादाद जमीन व आसमान के बराबर भी मेरा गुनाह वो भी शायद कम हो जाए, मेरा इतना गुनाह है अल्लाह। गुनाह मेरे हद से ज्यादा है या रब, मुझे चाहिए रहे बिस्यार तेरा, मुझे चाहिए रहे बिस्यार तेरा। एलाही अब ये दरखास्त लास्ट में किया, परवरदिगार सब कुछ हम हैं इसके बावजूद भी तुझसे एक उम्मीद रखते हैं और तुझसे एक दरखास्त करते हैं। एलाही रहे वक्त मरने के जारी, एलाही रहे वक्त मरने के जारी, बतस्दीक दिल लबों पे इकरार तेरा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इकरार मेरी जबान से और दिल से होता रहे, कब? मरने के वक्त। एलाही रहे वक्त मरने के जारी, बतस्दीक दिल लबों पे इकरार तेरा। अब फिर कहते न कोई मेरा है न मैं हूँ किसी का, न कोई मेरा है न मैं हूँ किसी का, तू मेरा मैं आजिज दिल अफगार तेरा, तू मेरा मैं आजिज दिल अफगार तेरा। दुश्मन डराते हैं तो उस वक्त में क्या हमें करना चाहिए? मुर्शिद का हुक्म है दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ो, इस्तिगफार कसरत से करो, सब हदीस शरीफ के मुताबिक। यहाँ कहते हैं जब तेरा में हो गया तो अल्लाह अब मुझे क्या है, मेरे दिल में अब क्या होता है, मेरे खौफ का आलम क्या होता है। न डर दुश्मनों से रहा जब से मुझको, न डर दुश्मनों का रहा जब से मुझको, कहा तूने मैं हूँ मददगार तेरा, कहा तूने मैं हूँ मददगार तेरा। तू मेरा, अब अपना ताल्लुक बता रहे हैं, अल्लाह मेरा और तेरा ताल्लुक क्या है, बंदे का और माबूद का ताल्लुक क्या है। तू मेरा मैं तेरा, मैं तेरा तू मेरा, तू मेरा मैं तेरा, मैं तेरा तू मेरा, तेरा फजल मेरा मेरा कार तेरा, तेरा फजल मेरा मेरा कार तेरा।
अब कह रहे हैं अपने आप को कि मैं वजूद में नहीं, मैं रहते हुए भी मैं नहीं हूं। ये फना फिल्लाह का जो मामला जो होता है उसकी बात ही कर रहे हैं। नहीं मैं तू ही है, तू ही है, नहीं मैं, नहीं मैं तू ही है, तू ही है, नहीं मैं, तू है नूर मेरा, मैं आसार तेरा। आसार निशान, एक उसका अक्स, उसकी तजल्ली, एक उसकी कुदरत। तू है नूर मेरा, मैं आसार तेरा, नहीं मैं तू ही है, तू ही है, नहीं मैं हूँ अब्द तेरा, तू माबूद मेरा। ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं हूँ अब्द तेरा, तू माबूद मेरा, तू मस्जूद मैं साजिद ज़ार तेरा। तू मस्जूद है, तेरा सजदा करते हैं, और हम साजिद हैं जो गिरिया वजारी के साथ तेरे आगे सर अपना झुकाते हैं और पांच वक्त सजदा करते हैं। मैं हूँ अबूद तेरा, तू माबूद मेरा, तू मस्जूद मैं साजिद ज़ार तेरा। इलाही बचा कहर से अपने मुझको। अल-कहार अल्लाह का एक नाम है, अल-कहार कहर करने वाला, अजाब देने वाला। क़यामत का मैदान, इंतहाई हौलनाक मैदान, इंतहाई वक्त, खतरनाक घड़ी, सबसे खतरनाक घड़ी। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार फ़क़द फ़हुवा फ़क़द, जो रोक दिया गया उस दिन आग से वो कामयाब हो गया, अल्लाह तबारक व तआला उसे कामयाब फरमा दिया। फना हो मैं इलाही बचा कहर से अपने मुझको, कि है अफ़ वो बख्शिश करम कार तेरा। परवरदिगार तेरा तो काम है माफ करने का, तो फिर ऐसी हालत में तू अपने कहर से, अपने गजब से बचा करके रख। इलाही बचा कहर से अपने मुझको, कि है अफ़ है वो बख्शिश करम कार तेरा। अब बंदे और माबूद की दोस्ती, वली अल्लाह जो दोस्ती करते हैं, वली अल्लाह जो कहा गया है कि अल्लाह के दोस्त हैं, ये कैसे हैं उसका जिक्र करते हैं। फना हो गया जो तेरी दोस्ती में, फना हो गया जो तेरी दोस्ती में, तू है यार उसका, वो है यार तेरा, तू है यार उसका, वो है यार तेरा। अब दुआ करते हैं अल्लाह वो मोहब्बत हमें भी अता फरमा, थोड़ी सी अता। इलाही वो जलवा मोहब्बत अता कर, इलाही वो जलवा मोहब्बत अता कर। कैसा, कैसी मोहब्बत, जो कर दे मुझे आशिक़े ज़ार तेरा। आशिक ऐसा बना दे कि तेरे बिना मुझे चैन ना आए। वली अल्लाह जब तक अपनी आंखों से देखते नहीं है अल्लाह का जलवा, उस वक्त तो वो बेचैन रहते हैं, माहिये बेआब की तरह तड़पते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का संबंध अल्लाह के साथ में ऐसा ही था, हर आन हर वक्त जो दीदारे खुदा में मसरूफ रहा करते थे। इलाही वो जलवा मोहब्बत अता कर, जो कर दे मुझे आशिक़े ज़ार तेरा। अब कह रहे हैं अपना कैदी मुझे बना ले, बना अपना कैदी कर आजाद मुझको। अगर तू मुझे अपना कैदी बना लेगा तो मैं आजाद हो जाऊंगा, अगर तू मुझे अपने जेल में डाल देगा तो मैं आजाद हो जाऊंगा, और अगर अपने जेल में तू मुझे नहीं डालता, अपनी मोहब्बत में गिरफ्तार नहीं करता, तो मैं उस वक्त कैद में रहूंगा। ये उल्टी बात लेकिन बहुत सही। बना अपना कैदी कर आजाद मुझको, है आजाद सबसे गिरफ्तार तेरा। तू जिसे गिरफ्तार कर ले वो आजाद हो गया, हर दुनिया की तमाम चीजों से, हर एक इंसान से।
बना अपना कैदी कर आजाद मुझको है आजाद सबसे गिरफ्तार तेरा। अब कहते हैं अल्लाह जो मेरे दरमियान जो हिजाब है उस हिजाब को तू काट दे। मन अरफा नफ्सहु फकद अरफा रब्बा, जो हदीस शरीफ में वजीफे के कागज में जो हम लोग को जो मिला हुआ है कि इस वजीफे को पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला ये अपना फजल फरमाएगा कि मन अरफा नफ्सहु फकद अरफा रब्बा की ताकत और उसकी इस्तेदाद पैदा हो जाएगी इंशाअल्लाह। हमसे पहले लोगों ने यानी अभी जो है हमसे पहले लोगों ने ये सलाहियत जो बड़े बड़े जो मुरीदीन मौलाना आज़ान गाज़ी रहमतुल्लाह अलैह के वो अपने वक्त के कुतुब अपने वक्त के अब्दाल अपने वक्त के वली अल्लाह कामिल वली अल्लाह गुजरे। हिजाबे खुदी मेरा या रब उठा दे। खुदी जो हर इंसान अपने खुदी में जो गिरफ्तार है मैं हूँ अमियाची हम हैं, इसको निकालो दिल से काटो इसको। हिजाबे पर्दा हिजाबे खुदी मेरा या रब उठा दे किता दे खुबे पर्दा दीदार तेरा किता दे खुबे पर्दा दीदार तेरा। जबां से तरफ दिल के मशगूल हो तो अब कहते हैं कि हम जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं लेकिन दिल हाजिर नहीं है। हम जिक्र करते रहते हैं सुबह से शाम तक शाम से रात तक लेकिन दिल हमारा हाजिर नहीं, दिल से वो जिक्र जारी नहीं होता, हमारा दिल जारी कहाँ है। लोग ऐसे होते हैं कि जबान तो चलती है, जबान चलते चलते फिर दिल जारी हो जाता है। जब दिल से अल्लाह का जिक्र जब होने लगता है तो अल्लाह का महबूब बंदा बनता है। उसी दिल के जिक्र दिल से जिक्र को जारी करने के लिए ये कहते हैं लोग कि उनका दिल जारी है, कहते हैं उनका दिल जारी है मतलब उनके दिल से जिक्र हर वक्त चल रहा है। ज़बां से तरफ दिल के मशगूल हो तो वहीं जलवा फरमा है दिलदार तेरा। जब जरा गर्दन झुकाई देख ली यही उसी चीज को ये बता रहे कि ता वहीं जलवा फरमा है दिलदार तेरा। अब कहते हैं किसकी इबादत करोगे, किसकी खिदमत में तुम रहोगे, कहते हैं उसी की तो खिदमत में रहे दिल से हर दम, यानी हमेशा उसकी फरमा बरदारी में लगे रहो। उसी की तो खिदमत में रहे दिल से हर दम तू चाकर है उसका वो सरदार तेरा, तू चाकर है उसका वो सरदार तेरा। तू पढ़ इस मुनाजात को पंज वक्ती, हाजी साहब फरमाते हैं तू पढ़ इस मुनाजात को पंज वक्ती किता जावे हर गम वो आजार तेरा, ताकि तुम्हारा हर गम हर तकलीफ दूर हो जाए। तू पढ़ इस मुनाजात को पंज वक्ती किता जावे हर गम वो आजार तेरा। अब दरखास्त इतनी सारी दुआ जो की है परवरदिगार उसका माहसल उसका जिश्त ये है, मकसद ये है, एम हमारा ये है इलाही कबूल हो मुनाजात मेरी, इलाही कबूल हो मुनाजात मेरी कि रद करना हरगिज नहीं कार तेरा, कि रद करना हरगिज नहीं कार तेरा। और ये अल्लाह जब दुआ के लिए हाथ उठाते हैं तो उनकी दुआ को अल्लाह ताला रद्द नहीं करता, इसलिए ये उम्मीद रखते हुए कि परवरदिगार हम औलिया अल्लाह के सदके में इस दुआ को कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इलाही कबूल हो मुनाजात मेरी किरद करना हरगिज नहीं कार तेरा, नबी ए करीमा लो असहाब सब पर। हदीस शरीफ है कि जिस मुनाजात के पहले और लास्ट में अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़ लिया जाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम पढ़ लिया जाए, उस दुआ को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमा लेता है।
फर्ज नमाज के बाद अल्लाह ताला जो दुआ जो हम करते हैं उसे कबूल फरमा लेता है। इसी तरह से इमाम आदिल और रोजादार की दुआ को अल्लाह कबूल फरमा लेता है। ऐसे ही दरख्वास्त करते हैं, इतनी सारी चीज है, अब ये कर रहे हैं दुआ। नबी करीमा लो अस्हाब सब पर दुरूदो सलाम हो वे हर बार तेरा, दुरूद पढ़ना है। दुरूदो सलाम हो वे हर बार तेरा। अब आखिर में खास लोगों के लिए दुआ करते हैं। मेरे पीर उस्ताज माँ बाप पर भी, पीर जो हमारी रूहानी दुनिया को बदलता है, हमारी रूहानी दुनिया को तरक्की देता है और उसमें वो इम्प्रूवमेंट का एक सोर्स बनता है, और उस्ताज जो हमें ये ज्ञान और अकल सिखाता है, अच्छे और बुरे की तमीज बताता है, और माँ बाप जिनकी बदौलत हम दुनिया में आए हैं, इसलिए चारों का ये हक पहुँचता है कि उनके लिए पांचों वक्त दुआ करते रहे। मेरे पीर उस्ताज माँ बाप पर भी इलाही रहे रहम बिस्यार तेरा, इलाही रहे रहम बिस्यार तेरा, इलाही ये आलम है गुलजार तेरा, अजब नकुश कुदरत नमूदार तेरा, इलाही आलम है गुलजार तेरा, अजब नकुश कुदरत नमूदार तेरा। दुरुस्त दुरुस्त।